ठंडी हवा चली नहीं और छोटे साहब की खांसी शुरू। पर दादी को पता है इस खांसी का असली इलाज क्या है। रसोई में रखा उनका पुराना भरोसेमंद नुस्खा, प्यार से भरा गर्म घी। ना कोई बड़ी दवा, ना दवाई का डर, बस घी, हल्दी और दादी का छुपा हुआ सारा प्यार। इसमें ही तो उनकी सारी दुआएं घुली होती हैं। इसी छोटे से नुस्खे में घर की गर्माहट लौट आती है। रिवाज बदल जाए पर दादी का प्यार कभी नहीं बदलता। वही घर की गर्माहट अब मिनटों में आपके दरवाजे पर। उगम घी अब ब्लिंकिट पुणे पर।